पढ़ाई के नुकसान जो आपको कोई नहीं बताएगा। एक, पढ़ाई करने में फालतू का पैसा बर्बाद होता है। 2, ज्यादा पढ़ाई करने से आंखें कमजोर हो जाती हैं। 3, पढ़ाई करते रहोगे तो खेलने कूदने की उम्र चली जाएगी और तुम पढ़ते ही रह जाओगे। 4, अगर पढ़ाई करोगे तो आपकी सरकारी नौकरी लग जाएगी और तुम्हारे सपने कभी नहीं पूरे होंगे क्योंकि उसमें लिमिटेड पैसे होते हैं। इससे अच्छा कम पढ़ो और बिजनेस करना सीखो। तो जो लोग बोलते हैं ना कि स्कूल में जाके बच्चे सीखते हैं, ये सब बेकार की बातें हैं, क्योंकि असली सीखना जिंदगी सिखा के जाती है। क्योंकि वक्त से बड़ा कोई टीचर नहीं होता और हालात से बड़ी कोई किताब नहीं होती। विरासत से 2 चीजें मिली, मैं आपको बताता हूं। पहला, पापा ने बोला मेहनत करना बेटा, जो भी काम करना मेहनत करना, क्योंकि इंसान की इज्जत नहीं होती उसके